ते एकाने एक घेतली दे याच्या हातातली त्यानं घेऊन गेली. हा ना तेव्हा ते खाली टाकू. दे. बनी अंदर आओ. हाँ, लगा. ती फेकून दिली त्याला मी घेतली. रुकिए काकी मत जाइए रुकिए ना वो आप ही को नोचेगी. तीनों फैमिली है काकी. निघालं का? वो उसका उसका ले रहे हैं उसका. हो हो इकडे तोंड आहे ना ते तोंड आहे. इसका निकाल. चल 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 चला जा. समर्थ है समर्थ आला मंदा. फिर अंदर. हे बनी तुम लोग का मुंह नोचेगा. समर्थ मंदा तीनों रोटी खा रही है. समर्थ काठी घ्यायला गेलती. चलो आगे से मुंह नोच लेगी गे. कुठे गेली ती? अरे मम्मा मैंने तो काशी में नानू की जगह गई थी बहुत बंदर थे. देखो कितने सारे बंदर हैं. और कहाँ है? और दिखा चल. तुम्ही जा काही 4 पायाची माकडे. हे बघ 3 माकडे आहे. ये लवकर. डैडी माँ ये लवकर. पळ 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 लवकर. बनी तुमको उठा के लेके जानते हैं काकी. काकी क्या हुआ था वहाँ वृंदावन गए थे ना तो वहाँ पे बंदर कुछ लेके भाग जाता है ना. झोला तोला आपके हाथ से लेके भाग जाएगा. सब कुछ एकदम अच्छे से. फ्रूटी दीजिए ना फ्रूटी तब देता है. काकी नहीं कुछ मिला नहीं बनी को उठा के लेके भाग रहा था. बनी को उठा लिया था. बनी को उठा इतना लड्डू गोपाल गए आने वाले कट्टू गोपाल गए. वो मेरी भांजी थी ना. हाँ. उनका चश्मा वो निकल गए. अरे, वो चश्मा निकल के ऊपर गए. हाँ और उन्हें फ्रूटी दो. वो दुकानदार बोला उनको फ्रूटी दो चश्मा दे देगा. फ्रूटी दी तो हाँ चश्मा चश्मा फेंक देता है. हे मत मारो बेटा मत मारो. उठा के लेके जाएगा. हाँ तुम ही को उठा. ये इतना जब से चिल्लाई ना फिर बंदर इसको रख दिया काके. नहीं तो इसी को लेके भाग. वो मुझे ऐसा था तो ये हाँ. का था.